अच्छा व्यूअर्स, आज मैं आपको अपनी इस वीडियो में एक रेफ्रिजरेटर का रिव्यू दे रहा हूँ। रेफ्रिजरेटर वो जो पाकिस्तान की इस टाइम सबसे बड़ी कंपनी है। बहुत ज़्यादा गर्मी है, बहुत ज़्यादा कस्टमर है, यकीन करो फुर्सत भी नहीं है। लेकिन मैंने कहा अपने व्यूज़ के साथ मैंने वीडियो तो ज़रूर शेयर करनी है। तो आज मैंने जो रिव्यू दे रहा हूँ आपको, एक रेफ्रिजरेटर का दे रहा हूँ। रेफ्रिजरेटर वो जो हायर कंपनी का है, इन्वर्टर है, विदाउट ग्लास है, ठीक है, डिजिटल इन्वर्टर है, ग्रे कलर में है, स्टील बॉडी में है, बहुत ज़बरदस्त है। टर्बो फैन है। अगर आप अपने घर के लिए एक अच्छा रेफ्रिजरेटर लेना चाहते हैं लार्ज साइज़ में, जंबो चौड़ाई में, तो ये 368 IBS डिजिटल इन्वर्टर, नॉन ग्लास, विदाउट ग्लास इन्वर्टर, बहुत VIP है। मार्केट प्राइस इसकी 95,000 है। देखेंगे आपको लगेगा कि हमारे होस्ट गुलाम शबीर भाई ने जो मैं रेफ्रिजरेटर का मशवरा दिया है वो वाकई बहुत अच्छा रेफ्रिजरेटर है। हायर कंपनी का बिग कैपेसिटी है। अंदर से जो उसकी शेल्फ्स हैं वो गहरी हैं, गहराई डीप्स बहुत ज़्यादा है। रेफ्रिजरेटर वाले खाने में, नीचे फ्रिज वाले खाने में भी 3 शेल्फें हैं, ऊपर भी 2 शेल्फें हैं। साइड रैक्स 2 हैं, नीचे 3 हैं। बिग साइज़ का वेजिटेबल बॉक्स है, बहुत खूबसूरत है। टर्बो फैन है। फ्रिज वाले खाने में भी लाइट है, फ्रीज़र वाले खाने में भी लाइट्स हैं ऑन। जैसे आप डोर ओपन करेंगे तो आपको लाइट्स मिलेंगी दोनों खानों में। तो बहुत अच्छा रेफ्रिजरेटर है। इन्वर्टर में है, बगैर ग्लास के है, स्टील शीट में है, ग्रे कलर में है। मार्केट प्राइस 95,000 है। मेरी आपसे गुजारिश है, मेरी तमाम वीडियो को आखिर तक देखा करें, लाइक एंड सब्सक्राइब करें, मुझे सपोर्ट करें। आपकी बड़ी मेहरबानी। आपसे बार बार मैं ये रिक्वेस्ट करता हूँ, मुझे आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है। अल्लाह की कसम मैं चाहता हूँ कि मेरे व्यूवर्स मुझे सपोर्ट करें, आप मुझे सपोर्ट करें। अल्लाह आपको खुश रखे, आपके बच्चों को, मेरे भाइयों, मेरे बहनों, मेरे भतीजों, मेरे साथ आपने कोऑपरेट करना है। मेरी तमाम वीडियो को आखिर तक देखना है, लाइक एंड सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है अपने दोस्तों को, भाइयों को, ठीक है। आई मैं आपको उस रेफ्रिजरेटर की लुक्स, शेप्स, सारा कुछ दिखाता हूँ। बहुत अच्छा रेफ्रिजरेटर है, चौड़ाई में है, अच्छी खासी चौड़ाई है। 368 मॉडल है, IBS सीरीज़ है, नॉन ग्लास इन्वर्टर डिजिटल मॉडल। बार बार रिपीट करने का जो मकसद है मेरा कि आपको मॉडल याद आ जाए जिसका मैं आपको रिव्यू दे रहा हूँ। इसलिए मैं एक मॉडल को अपनी वीडियो में 3 से 4 मरतबा रिपीट करता हूँ। उसकी असल रीज़न यही होती है कि मेरे व्यूवर्स को वाज़े मालूम हो जाए, इंफॉर्मेशन सही तक मिल जाए कि मैंने आपको किस मॉडल का रिव्यू दिया है। ये वजह है आपको बार बार रिपीट करने का, ठीक है। आई मैं आपको उस रेफ्रिजरेटर की लुक्स वगैरह दिखाता हूँ। व्यूअर्स, ये वो रेफ्रिजरेटर है जिसका मैं आपको रिव्यू दे रहा हूँ। इसकी 10 साल तो है कंप्रेसर वारंटी है और 3 साल इसकी पार्ट्स एंड सर्विस वारंटी है। स्टील बॉडी में, ग्रे कलर में है। और सबसे बड़ी बात है, ये है डिजिटल इन्वर्टर, हायर डिजिटल इन्वर्टर, हायर डिजिटल इन्वर्टर, फुल स्पेस हेल्थ एक्सपर्ट। ये इसके फीचर हैं। 1 यूनिट 1 डे, सोलर इन्वर्टर, आइसोलेशन, टर्बो फैन टेक्नोलॉजी, FD इन्वर्टर टेक्नोलॉजी। और इसका ये है फ्रीज़र, बहुत डीप है, बहुत ज़्यादा डीप है। अंदर गहराई बहुत ज़्यादा है, ये बहुत ज़्यादा डीप है। ये इसके फिल्टर्स हैं, ये इसकी टर्बो है, ये लाइट्स, ये इसकी बोतल्स रैक्स, साइड रैक्स जो होते हैं। ये इसका रेफ्रिजरेटर है। 1 2 3 शेल्फें हैं। बिग साइज वेजिटेबल बॉक्स है, बहुत बड़ा वेजिटेबल बॉक्स है, डीप बहुत ज़्यादा है।
ये इसके सैडरैक्स, एग्स, आइस क्यूब्स, फिर हायर ग्लोबल नंबर 1 वारंटी कार्ड। ये एक रैक्स, 2 रैक्स, ये 3 रैक्स, 1 2 3। ये टर्बो फैन, ये 1 2 3 वेजिटेबल, बहुत ज़बरदस्त अच्छी स्पेस में, चौड़ाई में है, बहुत ज़्यादा चौड़ाई में है। मॉडल नंबर भी इसका बता रहा हूँ मैं आपको, 368 IBS मॉडल है। 368 IBS इन्वर्टर, नॉन ग्लास, बगैर ग्लास वाला इन्वर्टर है, डिजिटल में इनका हायर का। किसी भी कंपनी का इतना खूबसूरत स्टील बॉडी में ग्रे कलर का इन्वर्टर नहीं है। चौड़ाई में है, लार्ज साइज़ है, बहुत खूबसूरत है। आज मैं आपको अपनी इस वीडियो में एक रेफ्रिजरेटर का रिव्यू दे रहा हूँ। रेफ्रिजरेटर हायर कंपनी का है और इन्वर्टर है, नॉन ग्लास है, इन्वर्टर डिजिटल है। आपको मैं उस रेफ्रिजरेटर की शेप वगैरह भी दिखाता हूँ। ठीक है सर। हाँ जी। कैसा लगा आज का ये रिव्यू, आज की ये वीडियो, आज का रेफ्रिजरेटर, हायर कंपनी का रेफ्रिजरेटर, इन्वर्टर है, नॉन ग्लास है, बगैर ग्लास डिजिटल इन्वर्टर रेफ्रिजरेटर है, लार्ज साइज़ है, 368 मॉडल नंबर है, मार्केट प्राइस 95,000 है। अपने होस्ट गुलाम शबीर को इजाज़त दीजिएगा। नई वीडियो, नई प्रोडक्ट के साथ फिर मिलते हैं। खुदा हाफिज़, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।